किसी भी पौधे के फूल जब मुरझा जाए तब उन्हें काट कर जरूर हटा दिया कीजिए। ऐसा करने से पौधे अपना सारा एनर्जी ग्रोथ में लगाते हैं और इनमें नए नए कलियां और फूल अच्छे से आते हैं। किसी भी पौधे के फूल जब मुरझा जाए तब उन्हें काट कर जरूर हटा दिया कीजिए। ऐसा करने से पौधे अपना सारा एनर्जी ग्रोथ में लगाते हैं और इनमें नए नए कलियां और फूल अच्छे से आते हैं। किसी भी पौधे के फूल जब मुरझा जाए तब उन्हें काट कर जरूर हटा दिया कीजिए। ऐसा